نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون رب اشرح لي صدري ويسر لي عمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا اس امت کے بہترین لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے، بڑی معروف حدیث کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تو آج جو بہترین لوگ یقیناً جنہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہترین قرار ملے، تو اس تو بڑا شرف، اس تو بڑی عزت افری ایسے گروہ کی بہت ساری فضیلت پیار
فرمائے الف الہ الذین آمنوا منہ والذین اوتوا العلم درجات. اللہ تبارک و تعالیٰ تو آئے اہل ایمان اور اہل علم نو بلند کر. قرآن پاک اندر یہ ارشاد فاسألوا علی الذکر ان کنتم لا تعلمون بالبینات والزبور. کہ اگر مسئلہ تواڈے علم وچ نہ ہو تو اہل ذکر اہل علم اہل ذکر تو مراد. فاسألوا علی الذکر اہل ذکر سے سوال کرو پوچھو. فاسألوا علی الذکر اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. ہم یہ اس قرآن کو اس ذکر کو اس دین کو قرآن اور حدیث کو نازل کر رہے ہیں اور ہم یہ اس کے محافظ. فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرَ کا معنی کی ہوئے گا کہ اہل علم قرآن و حدیث کی معرفت رکھنے والے لوگوں کو سوال کرو پوچھو. جدو تمہارو مسئلہ علم سنا کیونکہ اہل علم کا کام ہے کہ قرآن و سنت کی روشنی امت کی رہنمائی کرنا ہر قسم کے فتنے کو اس امت نو آگاہ ہر قسم کے فتنے کا رد کر. ذرا اس حدیث پر توجہ کی جو حضرت گزشتہ کو ویوستھا خطبہ جمعہ اندر پہ آ کہ جس آدمی نے 100 قتل کی تاس 99 قتل تو بعد اس نے کس شخص پر سوال کی تاس وہ ایک راہ ایک درویش ذکر اذکار عبادت وقت گزارنے والے اس نے جواب تے غور کی. وہ کہہ رہا سی کہ 99 قتل تو بعد تیرے لیے معافی کی کوئی صورت. اور دوسرا شخص جدو اس قاتل 99 پت تو بعد مسئلہ پوچھا ہے اور مسئلہ راہ اپنے سینی رسم عبادت گزار ضرور سی لیکن مسئلے رائم نہیں سی. اور اس کو جدو قتل کیتا ہے تو 100 قتل تو بعد حدیث بخاری ہے جس شخص کو سوال کیتا ہے کہ میرے واسطے کیا کوئی معافی کی صورت ہے تو اس کو بعد جس کو پوچھا گیا ہے پہلا سوال راہب کو درویش کو عبادت گزار کو اور دوسرا سوال عالم کو اور عالم کی رہنمائی نے کہ اس کو ایک بستی مل بھیجا کہ جاؤ تیرے لیے وار مغفرت بخشش توبہ کا راستہ موجود. تو اہل علم کی شان اور مقام ہے کہ لوگوں کو ہر قسم کے فتنے محفوظ رکھن کی پوری کوشش کر بلکہ انہوں کا موضوع اور چپ پر جو ہے اہل دنیا اور دنیا دار لوگوں کے دلوں پہ راج اور کام کرنا ہے. باقی ساری دنیا کے لوگ اس جسم اور جان واسطے ساری طاقت و کوشش کہ جسم محفوظ رہے بیماریاں تو محفوظ رہے اس کی خوراک کی کمی نہ ہے کوئی خوراک کے ماہرین کوئی ڈاکٹرز جو ساری کا بتاؤ اس وجود نہیں ہے لیکن علماء اہل علم قرآن والحدیث قرآن پر حدیث سمجھنے اور پڑھنے والے علماء انہوں کا موضوع آخرت اور لوگوں کا دل ہے اور اس کی اصلاح ہے اور اس کا زنگ اتارنا ہے ہر ہر دور ہے اس ڈیوٹی اور اس فریضے کو سر انجام علماء کرام نے
आंशिक तरीके ना इस उम्मत के सामने पेश सरकारी सरपरस्ती रही तो तब भी ना रही तो तब भी जिन हालात जो भी गुजरे मसाजिद माफूस और बारौनक आबाद मदारिस बारौनक ने और आबाद चाहे मांग करके गुजारा की लेकिन अहले इल्म ने मदारिस और मसाजिद नो माफूस रखे इना इसकाल अल्लाह वकाल रसूल की आवाज़ नो बुलंद रखे। इसी वास्ते अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक रहमतुल्लाह फरमाते कि अगर दुनिया में माफी आते सारे खजाने मैं मिल जा सोने चांदी जो कुछ इस कैनात है मैं मिल जाए और मैं सारी जिंदगी सुबह तो शाम तक गुरबा और मसाकीन और हकदारश इन खजाने तकसीम करता रहा इस नालों मेरे लिए कहीं बेहतर है कि किसी मस्जिद और मदरसे बैठ के मैं एक मरतबा कह दिया काल अल्लाह व काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस तो बड़ी और नेमत इस तो बड़ी और फजीलत इस तो बड़ी और कोई असमत नहीं हो सकती कि इंसान जिंदगी अपनी वक्फ कर दे कुरान दे तालीम ले और सैयद कायनात मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत अहयाओ उसने अबलाग की हर मुमकिन इंसान कोशिश करता रहे। याद रखे कुरान पाक अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाया इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिही उलमा अल्लाह को सही माने डरने वाले अहले इल्म लोग जितनी मार्फत जितनी पहचान अहले इल्म अल्लाह की साज और सिफात व शुमारियों किसी और आदमी के तस्वुर भी वो बात नहीं आ सकती जितना डर खौफ उसकी इज्जत अजमत शाह अहले इल्म की पहचान जो आमी आदमी का तस्वुर भी नहीं हो सकता। और जड़ा शख्स दुनिया के अहम तरीन अहदे पर पहुंचाए लेकिन ना जानता हो उसकी जात उसकी शान उसकी पहचान मार्फत इलाही ना हो तो ऐसा शख्स बुलाएगा शर्मुल बरिया। ऐसे लोग इस दुनिया अंदर बदतरीन लोग हैं जो अल्लाह की मार्फत तो मारो उसकी पहचान तो मारो। और अहले इल्म की सब तो बड़ी सआदत शान इज्जत अजमत की बात ये है कि ना लोगों को अल्लाह की मार्फत मोहम्मद रसूलुल्लाह मार्फत हासिल है दीन की मार्फत आखिरत की मार्फत इस सारी अल्लाह इस दुनिया चाहता फरमाता है। तो आज जिस शख्सियत का तस्करा करना मकसूद है वो बास अहबाब दे इल्म जो है जो इश्तहारात के जरिए कि एक असीम शख्सियत जो आलम हदीस थी जान और मसलक आलम हदीस से रूए रवा जो गुज़श्ता दिन अंदर 12 जुलाई इतवार वाले दिन इस दुनिया को कुछ फरमा गए वफात पा मोहतरम मुफसर कुरान हाफिज सलाहुद्दीन यूसुफ रहमतुल्लाह एक असीम और तारीख़सास शख्सियत लेकिन साढ़े मेंबरों मेहराब ऐसी शख्सियात के जिक्र तो खाली हो चुका है हालांकि सारा कुरान पढ़ी हैरानगी हो पूरा खुतबा चुमा यह उन्होंने जिक्र खैर कुरान पाक पढ़ी कुरान पाक अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने सरवर कायनात मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान के अंदर यानी अल्लाह का तरीका है कि जो शख्सियात इस दुनिया चाहिए और गुजर चुकिया उन्होंने सीरत को प्यार कर उन्होंने तस्कर खैर कर देखो इब्राहिम को सलाम दी इस अजीम सुन्नत कुरबानी के बारे अल्लाह का कानून और ऐलान क्या है वह
आखरीन में तेरे जिक्र को, तेरी सुन्नत को, तेरी अदा को, तेरे समर्पण छोड़े जारी रहे। वस्कुर फिल किताब इब्राहिम, वस्कुर फिल किताब इस्माइल। फरमाया महबूब जरा पढ़िए, याद कीजिए, सुनाइए इस कौम इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सीरत, सुनाइए इस कौम नो इस्माइल अलैहिस्सलाम की सीरत, कहीं यूसुफ अलैहिस्सलाम, कहीं यकूब अलैहिस्सलाम, कहीं मूसा अलैहिस्सलाम, कहीं ईसा ना मरियम। ये सारे वाकयात मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मिंबर पर ही बयान फरमाए। हो सकता है किसी आदमी ने सुनी ये बात, ये तो अंबिया किराम अलैहिस्सलाम ने। याद रखिए नबी अलैहिस्सलाम सैयदना सिद्दीक को उमर उस्मान वली की खिदमत, उन्होंने इस्लाम की खिदमत नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी जिंदगी मुबारक मिंबर ने पेश फरमाई। फिर मुहद्दिसीन किराम ने असहाबे रसूल की अजमत पर, शान पर, सीरत पर पूरे बवाब बांधे और बयान फरमाई। नबी अलैहिस्सलाम पहली उम्मतों के अंदर उलमा की फजीलत और शान बयान फरमाई। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मिंबर पर, मस्जिद नबी के मिंबर पर नेक लोगों का तस्करा किया, कभी गार वालों का वाकया बयान किया और उन्होंने तफसील बयान फरमाई। थे गार में गए थे, बस गए थे, पूरी तफसील नबी सल्लल्लाहु वसल्लम ने बयान फरमाई। इस तरह के कई वाकयात कुरान हदीस जो मिलेंगे, लेकिन जो कि असा अपने मिंबरों में ना अपनी तारीफ अपने सलाफ की खिदमत बहुत कम बयान की दिया। इस वक्त इस वास्ते बहुत सारे लोगों ने जिले अजीब किस्म के ख्याल और इवाम होते हैं, मैं उस तरफ नहीं जाता ताकि मौजूद ने चाह बारे चंद गुजार जो बयान करना चाहते और रहना चाहते कि ऐसी अजीब शख्सियत का तस्करा करना और अपने जवान के सिर अंदर अंदर ऐसे लोगों की असमत इज्जत इकराम बिठाना मेरी और तुहाड़ी जिम्मेदारी जिम्मेदारी है। और ताकि तलवाए किराम भी और फरमा है वो लोग है वो शख्सियात ने जो तुहाड़ी आइडियल और नमूना उन्हें चाहिए ने कि ऐसा अल्लाह तुहानू भी बना दे, ऐसे लोगों की सीरत और किरदार और ऐसे लोगों के इलम के हसूल लई सबर और ऐसे लोगों की खिदमत वल तवज्जो फरमाई। हालांकि बहुत कम जिक्र अब आपने सुनिया होगा, लेकिन इस सदी के अंदर एक अजीम शख्सियत सन मोहतरम हाफिज सलाहुद्दीन, उनकी कब्र पर करोड़ों रहमत नाजिल फरमाए। देखिए बाप जो है जदो हजरत हाफिज साहब पैदा हुए, राजस्थान जयपुर के अंदर एक बस्ती है, भारत के अंदर जयपुर, वहाँ पैदा हुए। आप दिवचो बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिन्हें किताब बड़ी मारूसी हकीकत उल फिक्र जिस तुम पढ़ के हजारों लोगों ने मसलक अहले हदीस बिलाल किया, वो हकीकत उल फिक्र थी मौलाना मोहम्मद यूसुफ जयपुरी रहमतुल्लाह अलैह। हमारी वो लाइब्रेरी की जीनत हुआ करती थी, बहुत सारे लोग शुरू में और कुरान तकाबुल इसके अंदर बड़ी सराहत और वजाहत हजरत शेख ने बयान किया। तो इन्होंने वालदे मोहतरम हाफिज सलाउद्दीन यूसुफ रहमहुल्ला दे वालदे मोहतरम अकीदत के अंदर, मोहब्बत अंदर, प्यार अंदर अपने बेटे का नाम मौलाना मोहम्मद यूसुफ जयपुरी रहमतुल्लाह अलैह के नाम पे रखना चाहा। ये है अकीदत, ये है मोहब्बत, ये है तबर्रुक कि उलमाए किराम के नाम पर नाम अपनी औलादों को रखना और दिल में ये नीयत होना कि अल्लाह मेरे बेटे को भी ऐसा आलिम बना दे, अल्लाह मेरे बेटे को ऐसा सालिम बना दे। ये दिल में ख्याल है और बेटे का नाम यूसुफ जयपुरी रहमतुल्लाह के नाम पे मोहम्मद यूसुफ रखा। और शेख खुद लिखते हैं फरमाते हैं, जब मैंने दीन के उलूम को पढ़ा तो मैंने सलाउद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह को पढ़ा, उनकी सीरत को, किरदार को, उनकी बहादुरी को, शुजात को पढ़ा,
तो मैंने तखल्लुस के तौर पर यह मुनासिब समझा कि मेरे नाम के साथ सलाहुद्दीन हो, तो उनके साथ मोहब्बत अकीदत उनकी शिजात और बहादुरी सामने रख के तखल्लुस रखा सलाहुद्दीन। वालदैन का नाम मोहम्मद यूसुफ था, तो फरमान यूसुफ, ताकि वालदैन का रखा हुआ नाम मौला मोहम्मद यूसुफ जयपुरी रहमतुल्लाह की नस्बत रखा हुआ नाम भी कायम रहे और सलाहुद्दीन अयूबी के साथ एक अकीदत मोहब्बत के इशार के लिए ये नाम दो शख्सियात पर मुश्तमिल है। एक है मौलाना यूसुफ जयपुरी रहमतुल्लाह अलैह की जनाब मोहब्बत और मसल की खिदमात, उसकी वजह से तबर्रुक के लिए इत्राम अकीदत के लिए कि बेटों के नाम उलमा के नाम पे रखे जाए और साथ सलाहुद्दीन को जोड़ा। ये है वो हजरत हाफिज सलाहुद्दीन यूसुफ। फरमाते हैं मैं हिजरत करके हम पाकिस्तान पहुंचे और कराची में पढ़ा कुरान पाक को, नासरा पढ़ा। नासरा वाले उस्ताद का ये जौक शौक था, वो फरमान लगे मेरे वालिद मोहतरम को क्या का बेटा सीन फदील है, कुरान पाक को हिफ्स कर सकता है। फरमाते मैंने हिफ्स करना शुरू किया, एक साल में हिफ्स को मुकम्मल किया। फिर वालिद उस्ताद जी ने कहा आपका बेटा सीन फदील है, अगर आप इसको आलिम बना दें। और एक हैरान कौन बात बतला दो, सीरत तो आगे आएगी और उनकी खिदमात तो आगे आएगी, उनकी आगे आएगा, लेकिन उनकी कमाल देखिए। फरमाते हैं मैं एक दिन भी स्कूल नहीं गया, इतना पढ़ा है अल्लाह ने मदरसे के जरिए उलमा के जरिए, मैंने कुरान को पढ़ा है, मुस्तफा की हदीस को पढ़ा है। अजीज मिला के शायद बच्चा स्कूल न जाए तो कुछ नहीं बन सकता, ये मुफस्सिर कुरान है, इसमें स्कूल गया नहीं, स्कूल पढ़ा नहीं। पर कहा याद है शेख फजीलत शेख हमारे मौला अब्दुल्ला नासिर रहमानी हाफिजुल्ला, फरमाते हैं एक जगह पर आजकल मदारिस में ज्यादा हालात के तकाजे के तहत, हालात की मजबूरियों के तहत ज्यादा जोर असरी उलूम पर है। तो एक दफा तस्करा करते करते तकरीर में फरमाने लगे हाफिज मोहम्मद मुहद्दिस गोंदलवी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में जिक्र करते रहे, करते करते फरमान लगे अपने दरस में कि तलबा जेन में रखे, ये वो शख्सियत है जिन्होंने जिनको अंग्रेजी नहीं आती थी, अंग्रेजी के उलूम में महारत नहीं थी, लेकिन वक्त के मुहद्दिस थे और जा मदीना यूनिवर्सिटी के जिम्मेदारान इंतजामिया जिनको चांसलर बनाने की ऑफर कर रहे हैं, वो शख्सियात थी। लेकिन महारत थी कुरान पर, महारत थी मोहम्मद रसूलुल्लाह वसल्लम की हदीस पर। स्कूल क्या नहीं, लेकिन मुफस्सिर कुरान है, स्कूल क्या नहीं, लेकिन इस उम्मत के इस दुनिया इस दौर के अजीब अदीब है हाफिज सलाहुद्दीन यूसुफ रहमहुल्ला। आप उनका जिक्र खैर सुने और ऐसे मजामीन को अपने दिलो दिमाग में बिठाया करें। तो आइए सुनिए कि हाफिज अलैहिर्रहमा ने फरमाते हैं मुझे लाहौर में आना पड़ा इल्म के हसूल के लिए, अगर ये मुश्किल था, उम्र थोड़ी थी, इंडिया से आए हुए थे, कराची में रहने वाले थे, तसव्वुर नहीं था कि पंजाब की तरफ। लेकिन बाप ने कहा बेटा तेरी उम्र भी थोड़ी है और पंजाब का सफर भी दूर का है, लेकिन मैं तेरे शौक और शौक में आड़े नहीं आता, जाओ इस्लाम के लिए वक्फ हो, दीन के लिए वक्फ हो। फिर लाहौर पहुंचे, इल्म को हासिल किया, किस शख्सियत से, वो मुहद्दिसुल असर अलामा दाऊद गजनवी रहमतुल्लाह अलैह शिगिर्द ठहरे और पढ़ना शुरू किया, वो है हाफिज सलाहुद्दीन यूसुफ हाफिज रहमतुल्लाह अलैह। आगे उनकी खिदमात का मामूली शख्सियत नहीं है, इस सदी के अजीम इंसान का तस्करा जिक्र खैर तवज्जो के साथ कान खोल के साथ, कान खोल के उलमा भी तलबा भी और यूथ फोर्स के जवान भी सुने कि कैसी शख्सियत है। आप तो अपने कारोबार में अपने मामलात में मसरूफ है, लेकिन कैसे लोग हैं जो आपके मसलक के पहरेदार, आपके मनहज के पहरेदार,
और आपके अकीदे के पहलेकार जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी को वक्फ किया। शेख की किताबें पढ़ के देखिए, दुनिया में इस वक्त कोई गुमराह फिरका ऐसा नहीं है जिसका शेख ने अपने कलम से रद्द न किया। पूरी दुनिया में हमारे इल्म के मुताबिक जिसका शेख ने किसी न किसी अंदाज में रद्द न किया हो, और 100 से शायद किताबें लिख के इस थोड़े अरसे में 1945 इस दुनिया में आए और 2020 12 जुलाई को इस दुनिया से गए। 75 सालों में पढ़ा भी, जवानी के मराहल को तय करने के बाद जो कुछ किया है काम वो तुम्हारे सामने है। 100 से ज़ायद मुख्तलिफ किताबें हाफिज़ सलाहुद्दीन यूसुफ रहमतुल्लाह ने लिखी है। उन किताबों में से चंद किताबें जिनका तारुफ आपके सामने रखता चाहूँगा ताकि आपकी अकीदत हो, मोहब्बत हो, प्यार हो, और आप दुआ करें कि अल्लाह हमारी औलादों को ऐसा बना दे, हमारी औलादों को ऐसे अल्लाह ऐसे दीन का मसलक का मनहज का काम दे दे। हज़रत शेख रहमतुल्लाह अलैह ने एक अजीब किताब है जिसे रियाज़ुस सालिहीन कहा जाता है, शरीफ को शेख की पढ़ के देखिए, आपको एक रूहानियत, एक मुत्तकवा जोहद, लिलाहियत, दुनिया से बेरखती अगर आप पैदा करना चाहते हैं, इबादत में लज्जत, शौक, खुशू व खुशू पैदा करना चाहते हैं, तो शेख की रियाज़ुस सालिहीन की शरह को उर्दू जबान में है, उसको लें, उसको पढ़े। बल्कि मैं कहूँगा कि अगर आने वाले और मौजूदा सारे फितनों से खुद भी औलाद को भी बचाना चाहते हैं तो ये हजरत शेख की 100 से शायद किताबें आपके घर में मौजूद होनी चाहिए, जो भी आपकी दस्तरस में हो उर्दू जबान में है वो किताबें अपने घर में रखें। कोई फितना भी आज जो उठा सर उठाए, शेख की उस बारे में रात और किताब मौजूद है। रियाज़ुस सालिहीन तकवे पर, सोच पर, लिल्लाहियत पर, इबादत पर आप उनकी किताबों के जरा तारुफ सुनते जाए। रियाज़ुस सालिहीन के बाद हुकूकुल वालिदैन हजरत शेख की किताब है। वालिदैन की इज्जत वस्मत पर आप देखेंगे उनकी फहरिस्त किताबों की पढ़ के सुन के कि शेख ने कोई मौजू ऐसा नहीं है जिसको छोड़ा हो। ये नौजवानों की सलाह के लिए वालिदैन के हकूक पर, फिर किताब अल्लाह के हकूकुल इबाद पर, फिर उनकी किताब मियाँ बीवी के हकूक पर, फिर उनकी किताब अल्लाह के हकूक पर, फिर उनकी किताब हकूकुल औलाद, औलाद वालिदैन। ये नहीं है कि वालिदैन की शान नू मकाम इज्जत अजमत नू बयान कर देता हो और फिर औलाद के हकूक बयान न किए हो, को भी झंझूड़ा, वालिदैन को भी जिम्मेदारी का एहसास दिलाया कि जहाँ आपकी इज्जत तकरीब है वहाँ औलाद के हकूक भी आप पर है। वह औलाद गुस्ताख क्यों होती है, वालिदैन से औलाद नफरत क्यों करती है, औलाद वालिदैन से दूर क्यों होती है, औलाद वालिदैन से बगावत क्यों करती है, इसलिए कि वालिदैन बहुत सारे ऐसे हैं जो अपनी औलाद के हकूक को नहीं पहचानते, बराबरी नहीं करते, इंसाफ नहीं करते, अपनी जिम्मेदारी का एहसास नहीं करते। वक्त आता है कि औलाद सामने बोलती है, गुस्ताखी करती है, तौहीन करती है, तो शेख ने इस मौजू पर कलम उठाया। हजरत शेख की किताब नमाज के अंदर खुशू व खुजू की अहमियत और कैफियत, इस पर किताब पूरी लिखी कि नमाज को कैसे पढ़ना है, खुशू कैसा हो, खुजू कैसा हो, अल्लाह की तरफ तवज्जो कैसी हो, नमाज के अंदर लिल्लाहियत कैसी हो, नमाज के अंदर तवज्जो इल्लाह कैसी हो, नमाज ताकि लज्जत आए, सुकून आए, इत्मीनान आए, इस मौजू पर शेख की पूरी किताब मौजूद है। हजरत शेख की एक और किताब मसलक की तरफ जरा तवज्जो कीजिए, शेख ने मसलक अहले हदीस की हकानियत पर कलम उठाया। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो इस्लाही मजामी पर कदम तो उठाते हैं लेकिन मनहजी कदम से पीछे हटते हैं कि शायद इसमें रवैया पाँव रखने से मुश्किलात होंगी, तकालीफ होंगी, पर्चे होंगे, इख्तलाफात होंगे, लेकिन हजरत शेख रहमतुल्लाह अलैह ने कोई मौजू ऐसा नहीं है जिसको छोड़ा हो। आपने अहले हदीस का मनहज
और अहनाफ से अहले हदीस का अनाफ से इख्तलाफ की नौईयत कैफियत इस पर कलम उठाया और पूरी ये किताब लिखी। अहले हदीस और अहले तकलीद अलग किताब लिखी कि अहले तकलीद कौन है और अहले हदीस कौन है। और आपके एक मारूफ मसला है कि एक मजलिस की तीन तलाक। हमारे नज़दीक अगर एक मजलिस में तीन तलाकें हों तो कितनी तलाकें हैं? एक। बाकी फिरक का नजरिया है कि तीन तलाकें वाक़े हो जाएंगी, उसके बाद हलाला होगा, हलाले के बाद वो पहले शौहर के लिए हलाल होगी। शेख ने इस मौजू पर पूरी किताब लिखी कि एक मजलिस की तीन तलाकों की शरी हैसियत क्या है। एक मजलिस की तीन तलाकें, इस मौजू पर पूरी किताब हाफिज़ सलाहुद्दीन यूसुफ रहमतुल्लाह ने लिखी। फिर हमारे मुल्क का एक सियासी मारूफ मसला कि औरत ममलकत की सरबराह हो सकती है या नहीं, औरत क्या क़यादत संभाल सकती है या नहीं, मुल्क की वज़ीर आज़म या सदर बन सकती है या नहीं, MLA MPA बन सकती है या नहीं। इस पर शेख की पूरी किताब मौजूद है, औरत की सरबराही का मसला। साढ़े मुल्क के अंदर इनकार हदीस करने वाले जो कहते हैं कुरान काफ़ी है, हदीस की ज़रूरत नहीं है, उनके रद पर आपने कलम उठाया, अजमत हदीस पर किताब लिखी। मुआशरती हमारी बुराइयों में से बुराई बारात की एक बहुत, जब शादी और निकाह हो बारात का एक तसव्वुर, कितने बंदे ले आओगे? 100 बंदा, 200 बंदा। आजकल जो है वो मसाजिद में निकाह हो रहे, आजकल मसाजिद में निकाह, सादगी से घरों में निकाह। तो क्या काश हम पहले भी शरीयत की मुखालफत न कर, भिजा असराफ न कर, उस वक्त भी मस्जिद को निकाह के लिए ख़ास करते, मर्द औरत के इख्तलाफ से बचते, गानों से बचते, फांसी से बचते, खर्चे से बचते, महंगाई से महफूज रहते। लेकिन आज कोरोना की वबा ने हमें मसाजिद के अंदर महदूद किया। इसका मतलब है जितनी भी वबाएँ हों फिर भी हिफाजत अल्लाह के घर में ही नसीब होती, पना यही कहा। अब लोग ज़्यादा मसाजिद का रुख है, वो बरात का तसव्वुर, वो जहेज़ का तसव्वुर मुआशरती इंतहाई बुराई है। औरतें बूढ़ी हो गई, निकाह नहीं हुआ, क्यों? जहेज़ बाप के पास है नहीं, जहेज़ की डिमांड है बिरादरी में ज़्यादा, बंदा मजबूर है। शेख अलैहिर्रहमा ने बरात और जहेज़ के तसव्वुर, उसके मफासिद और उसका हल पर एक अलग किताब लिखी।